सो हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग। आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे। सो गाइज़, मैं आज आप लोगों को बताने के लिए जा रहा हूं जो नो कॉपीराइट म्यूज़िक होता है और यानी कि बैकग्राउंड म्यूज़िक होता है, और जो आप कॉमेडी बैकग्राउंड ढूंढते हैं, यानी कॉमेडी बैकग्राउंड म्यूज़िक होता है और कॉमेडी ट्यून्स होती है, वो कॉमेडी के अंदर यूज़ करने के लिए आप जगह जगह भटकते फिरते हैं। इसलिए मैं आपको एक बताने के लिए जा रहा हूँ कि कहाँ से अपलोड करें और कहाँ से डाउनलोड करें, ताकि आपके चैनल पर यानी कि कॉपीराइट नहीं आएगा। सो गाइज़, चलिए अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। सो गाइस, चलते वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे सर्च क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको सबसे पहले अपने गूगल क्रोम ब्राउज़र के अंदर जाना है, और जैसे आप गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन करोगे तो यहाँ पे आपको सर्च करना है और जैसे आप यहाँ पे सर्च करोगे तो आपको यहाँ पे किसी भी वेबसाइट पे क्लिक करने की ज़रूरत नहीं है। आपको यहाँ पे जाना है कॉमेडी साउंड इफ़ेक्ट रिंगटोन पे जाना होगा आपको। और यहाँ पर आपको अलग अलग तरीके की ट्यून्स मिल जाएगी, जैसे कि आप देख सकते हैं। अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं कि सारी जितने भी दिख रही है आपको यहाँ पे ये रिंगटोन्स है जो आप बैकग्राउंड के अंदर यूज़ ले सकते हैं। यहाँ पे एक वेबसाइट और मैं आपको बताऊंगा कि वहाँ पे आप अलग अलग कैटेगरी की, और यहाँ पे टैग भी दिए गए हैं। यहाँ पे नीचे फ़नी, कॉमेडी, साउंड इफ़ेक्ट और टेक्टर्स एंड सारी मतलब यहाँ पे ऑलरेडी मिल जाएगी, वो भी फ्री। यहाँ पे आपको कोई भी कॉपीराइट आने की दिक्कत नहीं है। और एक बात मैं आपको बता दूँ, कहीं से भी अगर आप बैकग्राउंड म्यूज़िक डाउनलोड करें तो वहाँ पे आपको विशेष तौर से ध्यान रखना है, क्योंकि वहाँ पर या उनका लाइसेंस हो, अगर उनका लाइसेंस हो तो आपको वहाँ से अपलोड नहीं करना। अगर फ्री हो तो ही अपलोड करना, उसमें ऑप्शन आता है। और वहाँ पे ख़ास तौर से ध्यान रखें इस चीज़ का, क्योंकि वो आपके चैनल को कॉपीराइट क्लेम दे सकती है। वैसे कॉपीराइट क्लेम से कोई दिक्कत नहीं आती, लेकिन फिर भी आपको ख्याल रखना है। यहाँ से बहुत सारी आपको मिल जाएगी। और एक वेबसाइट में आपको और बता देता हूँ, और यहाँ पे एक्चुअली एक चीज़ और है इसके अंदर, और आपको यहाँ पे ये जो आपको दिख रहा है वॉलपेपर, और यहाँ से आप HD क्वालिटी में वॉलपेपर भी डाउनलोड कर सकते हैं, या आप किसी किन्हीं फ़ोटोज़ वगैरह, न्यूज़ वगैरह किसी पे भी अगर आप वीडियो वगैरह बनाते हैं तो यहाँ से आप ये भी अपलोड कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छी वेबसाइट है और मैंने इसको यूज़ भी लिया है। मेरा दूसरा चैनल है, उस पर भी मैं यूज़ करता हूँ। और अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरी प्रोफाइल है, इसमें लॉगिन भी कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और आप यहाँ पे एक चीज़ और है कि आप यहाँ पे खुद की ID भी बना सकते हैं और ख़ुद भी अपलोड कर सकते हैं। यहाँ पे अपलोड का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यहाँ पे अपलोड का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, या आप खुद भी अपलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे बहुत सारी वेबसाइट आपको नीचे मिल जाएगी, फ़नी, साउंड इफेक्ट, यूट्यूबर्स एंड बैकग्राउंड म्यूज़िक। लेकिन जो आप यूट्यूब के लिए जो ज़्यादा लंबा चौड़ा बैकग्राउंड यूज़ लेते हैं वो आपको कभी नहीं लेना है। और यहाँ पे एक और मैंने जो फर्स्ट वाली ये है, ये भी यहाँ से भी आप बहुत सारी मिल जाएगी आपको। आप देख सकते हैं, एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये कैसी आवाज़ करती है। सो गाइज़, आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये सारी ट्यून्स है, बहुत सारी है, यहाँ पे सारी आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी और कोई कॉपीराइट क्लेम नहीं आने वाला, और आपके कोई भी कॉपीराइट क्लेम यहाँ से नहीं आएगा। और सो गाइज़, आपको वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक एंड शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। और मिलते हैं अगली बार नेक्स्ट वीडियो में। तब ये अभी चैनल पे थोड़ी दिक्कत आ रही है, मेरा दूसरा चैनल था वो डिलीट हो गया था, उसकी वजह से मैं थोड़ी दिक्कत आ रही है। और अभी न्यू चैनल क्रिएट किया तो अभी कुछ में 2 वीडियो अपलोड किए तो उसमें भी थोड़ी दिक्कत आ रही है सर्चिंग के अंदर। इसलिए बहुत जल्द हमारा चैनल ग्रो होगा और आपका सपोर्ट रहेगा। तो सो गाइज़, चलते हैं और थैंक यू टाइम फॉर वॉचिंग।